दोस्तों अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, यहाँ पे आप कुछ भी नहीं सुन पा रहे हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। 2 से 3 तरीका बताने वाला हूँ। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर 2 से 3 सेटिंग कर लेते हैं तो 100% आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाता हूँ कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको 2 से 3 सेटिंग बताने वाला हूँ। आपको जो है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और ध्यान से वीडियो को देखना है। आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। ठीक है, यहाँ पे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाइए। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन। सिंपली आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, आपको ऊपर ध्यान देना है, यहाँ पे साइलेंट मोड ऑन नहीं होना चाहिए। आपको अपने फ़ोन से साइलेंट मोड जो है वो बंद कर देना है। यहाँ पे जो है आप साइलेंट मोड को बंद कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको वॉल्यूम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो है आपको सबको फुल कर लेना है। अगर ये सभी वॉल्यूम कम है आपके फ़ोन के अंदर तो इस सबको जो है फुल कर लीजिए। इस प्रकार से आपको जो है तीनों का वॉल्यूम फुल कर लेना है। अब यहाँ पे जो है इतना काम करने के बाद आपको एक और छोटा सा काम करना है। देखिए ऊपर के साइड में यहाँ पे एक जो है चांद का निशान होता है कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे लिखा होता है डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ पे आप देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ पर ये वाला सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर बंद होना चाहिए। अगर ये वाला सेटिंग यहाँ पे ऑन रहेगा तो भी आपके फ़ोन के अंदर आवाज़ नहीं आएगा। यहाँ पे ये वाला सेटिंग आपको ऊपर से भी मिल जाता है। अगर आपके फ़ोन में ऊपर से देखने को नहीं मिल रहा है तो सेटिंग के अंदर आपको जो है डू नॉट डिस्टर्ब नाम का सेटिंग देखने को मिल जाएगा। जैसे कि हमारे फ़ोन में यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर ये वाला सेटिंग है, आपके फ़ोन के अंदर ऊपर भी देखने को मिल सकता है। आपको सिंपली ये वाला सेटिंग जो है वो बंद कर देना है। दोस्तों ये वाला सेटिंग बंद करने के बाद भी अगर आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो आपको एक और छोटा सा काम करना है। यहाँ पे जो एयरफोन जैक होता है ना, यहाँ पे आपको कोई भी हेडफोन या फिर एयरफोन लगाना है और यहाँ पे गाना चालू करके आपको उसको जो है बाहर निकाल लेना है। जैसे आप ये काम कर लेते हैं तो जो है आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन को लेकर के सर्विस सेंटर जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन को लेकर के सर्विस सेंटर जाते हैं, आपका मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई भी प्रॉब्लम होगा तो सर्विस सेंटर वाला जो है आपका फ़ोन सही कर देगा। बस दोस्तों यही 2-3 तरीका है मोबाइल फ़ोन का साउंड को वापस लाने का। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।